न्यूज धमाका लाइव, यहाँ सिर्फ सच ही दिखेगा। एनएसजी कमांडो की रैली जमशेदपुर से कोलकाता के लिए रवाना, जमशेदपुर वासियों ने लगाए भारत माता की जय के नारे। हरिओम, नमस्कार। हमारे झारखंड वासी और खास करके जमशेदपुर वासियों, आपको दुर्गा पूजा, दिवाली और छठ का हार्दिक बधाई। और पूजा, दिवाली और छठ मनाइए, अपना कोरोना काल का जो प्रॉब्लम को देखते हुए मास्क पहन के रखिए, सैनिटाइजर रखिए, अपने दूरी बना के रखिए और सरकारी नियमों का पालन करके चलते रहिए। हरिओम। कर्नल राठौर, लीडिंग द आई वुड से द होल एडवेंचर रैली अकॉर्डिंग टू मी व्हिच दीपिका मेंशन्ड इज ऑल अबाउट peace, integrity, brotherhood, etc. And I wholeheartedly, along with all my team members from Tata Steel, Tata Steel Group, and all of you from the media fraternity here today, welcome the energy team from Delhi. And I don't want to repeat what Deepika said, that kab shuru hua, kaise shuru hua, kahan se chal raha hai. But a bahut interesting connection mujhe yaad aa raha hai ki Tata Steel की जर्नी जो 114-115 साल की अब है, उसमें कोई भी माइलस्टोन छोटा माइलस्टोन नहीं रहता है। एंड आई एम हैप्पी दैट जमशेदपुर इज इन द रूट फॉर दिस होल जर्नी दैट यू गाइस हैव अंडरटेकन एंड यू हैव स्टॉप्ड हियर। नो द टाइम वाज शॉर्ट, वी होप वी हैव शोकेस्ड सम पार्ट्स ऑफ जमशेदपुर टू ऑल ऑफ यू विच विल बी एस्ट इन योर मेमोरी for all times to come. Because it was flagged off on Gandhi Jayanti, so it reminds me of Gandhi Ji's connection to Tata Steel. And his connection, first connection, goes back 1909, where he was still in South Africa and Tata Group support started from there for his work in South Africa. His first visit in Jamshedpur was in 1925, जब वो देखने आए थे जवाहरलाल नेहरू साहब के साथ के फर्स्ट इंडस्ट्रियल टाउनशिप जो बना है यहाँ पे, वो कैसा चल रहा है, हाउ इज द फर्स्ट एक्सपेरिमेंट विद इंडस्ट्रियलाइजेशन इन जमशेदपुर, एंड अ लॉट ऑफ सजेशंस, आइडियाज केम अप एंड अ लॉट ऑफ दोस थिंग्स वर आवर। बिकॉज यू आर फ्रॉम द फोर्सेस, इट रिमाइंड्स मी ऑफ द रोल दैट इन स्मॉल वे वी हैव प्लेड एज अ कंपनी इन सपोर्टिंग पीस एंड नॉट वॉर, but we were aligned to everything which was happening in World War I and also World War II. And we have a lot of infrastructure, we have a lot of history, what happened during World War I, what kind of teams were required, and those days Tata Steel had the capability and technology to produce those teams. Unfortunately, we have not showcased. There is an armored car lying inside the plant just behind us, which is called the Tata Nagar. It was named Tata Nagar because Gopura Telco Tata Steel se banwaya gaya tha for one of the wars which was carrying on there. Also the rails which were used in today's Egypt, wo wale area mein bhi jo rail tracks bane the wo yahi se bane the. So hamara connection was strong hai, and I'm happy that there's another quote which Mahatma Gandhi had made, that Tatas live the spirit of adventure. And in some way, I think today you are showcasing that spirit of adventure, going through this journey of 7500 kilometers across the country for peace, integrity, etc. And thank you very much once again. You have stopped over at Jamshedpur, and we hope that this is just the beginning. And the connection with NSD and with all of you in Germany will continue for all times to come. Thank you once again. Thank you everyone, we wish them the best. The journey.
आगे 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 चला जाओ। दिखाने के लिए ये पूरा शुरू किया है और गांधी जयंती पे इसको फ्लैग ऑफ किया गया लाल किला से दिल्ली में, और ये 7500 किलोमीटर 30 डेज पे 12 सिटीज और स्टेट्स से घूमते हुए दिल्ली पहुंचेंगे। और जब इनका रूट बन रहा था तो इन लोगों ने हमको कांटेक्ट किया कि क्या जमशेदपुर हम रूट बना सकते हैं, तो हमने इमीडिएटली कहा कि एकदम सही आइडिया है ये। और ये लोग कल गया से आए, रात भर रुके, हम लोगों ने इनको कुछ कुछ दिखाया, सेंटर फॉर एक्सीलेंस ले गए ताकि पूरा हिस्ट्री टाटा का, जमशेदपुर का हिस्ट्री पूरा, टाटा ट्राइबल कल्चर सेंटर में भी इनका कुछ एक कल्चर प्रोग्राम हुआ। और आज सुबह अब ये निकले हैं, ये जा रहे हैं कोलकाता। सो जैसे आप लोग तो सब यहीं के हैं तो आप जानते ही हैं कि जमशेदपुर का नाता देश के हर बड़े छोटे इवेंट के साथ कनेक्टेड है। और ये भी है क्योंकि 75th ईयर ऑफ इंडिपेंडेंस है, हम लोगों के लिए बहुत ही एक महत्वपूर्ण माइलस्टोन भी है, हम सब इंडियन जो सिटीज़न हैं, भारतवासी हैं, उनके लिए। सो हमको लगा कि इस टाइम पे यहीं से ये रैली अगर निकलेगी तो एक और जो है हमारा जमशेदपुर का नाम उस इवेंट के साथ कनेक्ट हो जाएगा, तो इसीलिए आज आप लोग सब यहाँ आए, थैंक यू वेरी मच। और ये मुझे लगता है कि ये भी एक हिस्ट्री के पन्नों में एक अच्छा मिसाल बन के रहे। टाटा स्टील इस तरह की चीज़ों को कैसे अपने से कनेक्ट करती है? मुझे तो लगता है कि टाटा स्टील से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि जमशेदपुर का नाम कैसे आगे बढ़े, क्योंकि टाटा स्टील एक कंपनी है लेकिन टाटा ग्रुप की तरफ से भी बहुत पहल होती है इन चीज़ों में। आपने देखा होगा कि जो गाड़ियाँ थी वो टाटा मोटर्स की थी, हैरियर गाड़ी थी, तो टाटा मोटर्स का भी कनेक्शन है, टाटा ग्रुप का इसमें बहुत बड़ा कनेक्शन है। ये जो रैली चल रही है इसमें ताज होटल्स जहाँ जहाँ पर हैं वहाँ पे ये लोग रात को जैसे रुकेंगे, गाड़ियाँ टाटा मोटर्स की तरफ से है। और टाटा स्टील की तरफ से हमारा यही था कि जमशेदपुर को एक ये रूट में ले लें और हम लोग यहाँ शोकेस कर सकें कि जमशेदपुर की हिस्ट्री क्या है, जमशेदपुर कैसे उभरा है इतने सालों में, और इसीलिए हम लोगों ने कनेक्शन किया है। और आप देखते ही हैं कि कोई भी बड़ा इवेंट होने से हम लोग चाहते हैं कि जमशेदपुर का नाम ज़रूर सामने में रहे, और टाटा स्टील उसमें जो सपोर्ट दे सकती है वो देती है और देती रहेगी। सर एक और एक नया रिस्पांस दे रहे थे एनएसजी के लोगों ने, आपको कैसा रिस्पांस दिया, क्या क्या अनुभव जमशेदपुर के बारे में शेयर? तो जमशेदपुर के बारे में तो अनुभव उनने किया है, उनको ज़्यादा मालूम होगा, हमने तो उनसे फीडबैक नहीं लिया है, लेकिन मुझे लगता है कि अच्छा ही अनुभव रहा होगा, अब वो तो वही लोग बताएंगे। बहुत खुशी की बात है यार, इंडिया भी आपके पास आ गई, तो क्या कुछ इस पर बताइए सर। मैं टाटा स्टील की तरफ से यहाँ खड़ा हूँ और वो टाटा ग्रुप के लिए है एक बहुत अच्छा अगेन अचीवमेंट है, एक आप बोलिए फुल सर्कल है, बट मैं इसके आगे कुछ नहीं कहना चाहूँगा। थैंक यू।